بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. اقرأ بسم ربك الذي خلق. پڑھو اے نبی اپنے رب کے نام کے ساتھ جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق. جمے ہوئے خون کے ایک لوتھڑے سے انسان کی تخلیق کی. اقرأ وربك الأكرم. پڑھو اور تمہارا رب بڑا کریم ہے. الذي علم بالقلم. جس نے قلم کے ذریعے سے علم سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم. انسان کو وہ علم دیا جسے وہ نہ جانتا تھا. السلام علیکم. وی اسٹارٹ آر کلاس ود دا نیم آف اللہ ہو از دا موسٹ بینیفیشنٹ اینڈ موسٹ مرسیفل. دس از کلاس 4 اینڈ دا پیریڈ از انگلش لٹریچر E2 اینڈ آئی ایم یور E2 ٹیچر. ویل ویلکم ٹو آل اسٹوڈنٹ اینڈ پیرنٹس ان دا تھرڈ سیشن آف ویڈیو. ان دس سیشن وی ول اسٹڈی دا سیکنڈ سیمسٹر کانٹینٹ. ٹھیک ہے نا. اس سیمسٹر میں ہم کیا کریں گے, سیکنڈ سیمسٹر کا کانٹینٹ ریوائز کریں گے. ٹھیک ہے نا. اینڈ ہم پریپریشن کریں گے ایگزام کی. ٹھیک ہے. ایز یو نو دیٹ وین دس اسکول ور اوپن وی ہیڈ اسٹارٹیڈ سیکنڈ سیمسٹر مڈ ٹرم, بٹ ایز پر دا گورنمنٹ اناؤنسمنٹ دا اسکول ور کلوزڈ. سو وی ہیڈ اسٹارٹیڈ آر سیکنڈ سیمسٹر فائنل ٹرم تھرو دا آن لائن کلاسز, اینڈ وی ہیڈ کمپلیٹڈ دا سیکنڈ سیمسٹر فائنل ٹرم ان آر آن لائن کلاسز. But after the classes, now we are starting the video session so that all the students, those students who don't have video facility, online facility, they can continue their study through the videos. Okay, now in this video session, we will study the second semester content. ٹھیک ہے نا. ایز یو نو دیٹ وین ایور دا اسکول ول اوپن ول ٹیک دا ایگزام. سو دس ان دس ویڈیو کلاسز وی آر ہیئر ٹو پریپیئر یو فار سیکنڈ سیمسٹر فائنل ایگزام. ٹھیک ہے. سو ناؤ آئی ایم گوئنگ ٹو انٹروڈیوس دا بکس. سو یو ول نو کہ وچ بکس آر انکلوڈیڈ ان دس سبجیکٹ E2 لٹریچر. ایز یو نو دیٹ فار سیکنڈ سیمسٹر مڈ ٹرم وی ہیڈ اسٹڈیڈ دس بک. دا نیم آف دا بک از وائڈ رینج ریڈر گرین بک. And after the midterm, we had study for the second semester final term, we had studied this book. The book name is Read Now 4. This is the second book, and the third and the last one is poetry book. This book is also included in your syllabus content. The paper will jo paper aapke paas aayega wo aapke paas merge hokar aayega in 3 books mein se. Theek hai. So now let's start the revision. Come to the today's class topic. Well, in today's class topic, what we learned, topics to be described, revision of story, the horse and end. In today's class, we will review the story, revise again whole stuff and plus book exercises. ٹھیک ہے نا. ایکسرسائزز کے ساتھ ہم کیا کریں گے, اس کو ریوائز کریں گے. دا ہارٹس اینڈ اینڈ دین دا اسٹوری نمبر 2 از دا فرسٹ کارڈ اینڈ دا پوئم از دا ٹائڈ رائزز اے ٹائڈز فال. ان دس کلاس ٹوڈے وی ول اسٹڈی آل دس, ویل ریوائز آل دس اسٹف ان ٹوڈیز کلاس. اوکے, بفور اسٹارٹنگ دا ریویژن جسٹ لک ایٹ دا کانٹینٹ آف سیکنڈ سیمسٹر فائنل ٹرم. ٹھیک ہے نا. سو دیٹ از پرووائڈنگ یو فرام دا اسکول. سو جسٹ لک ایٹ دا کانٹینٹ deeply so you will know کہ which lesson or which story you will prepare for second semester final exam. Okay, now just take a look at second semester final exam content. جی اسٹوڈنٹ, دس از یور کانٹینٹ سیکنڈ سیمسٹر فائنل ٹرم سیشن 2020 and 2021 کلاس 4. دس کانٹینٹ از پرووائڈنگ یو فرام دا اسکول. یو ول ہیو ٹو اوپن دس کانٹینٹ اینڈ کم ٹو دا سیکنڈ سیمسٹر فائنل ایگزامینیشن کانٹینٹ. ٹھیک ہے نا. اس کانٹینٹ کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, سیکنڈ سیمسٹر فائنل ایگزام کے کانٹینٹ پہ آپ نے آنا ہے. آپ نے وہاں پہ دیکھنا ہے انگلش لٹریچر سبجیکٹ آپ کے پاس جو ہے, جو جو اسٹوریز اور پوئمس یہاں پہ گیون ہیں, اونلی دیز پوئمس اینڈ اسٹوری یو ول پریپیئر فار ایگزام. ٹھیک ہے. نمبر ون از دا اسٹوری نمبر ون از دا ہارس اینڈ اینڈ. یو ول پریپیئر دس اسٹوری فار ایگزام. All work regarding this story you will prepare for exam. Then the first card and a song for a king, Samson. Okay, now these four stories are included from your book Wide Range Reader. This is your book. Okay, now I've already shown you. میں آپ کو پہلے بھی دکھا چکی ہوں. Wide Range Reader میں سے آپ کے پاس
ये 4 स्टोरीज इंक्लूड हैं एग्जाम के लिए, आपने इन्हें अच्छे से प्रिपेयर करना है. द हॉर्स एंड एन, द फर्स्ट कार्ड, अ सॉन्ग फॉर अ किंग एंड सैमसन. ओके नाउ कम फॉरवर्ड. देन स्टोरी इज अ स्ट्रेंज ट्रेजर एंड द टेल ऑफ अ टेल. ठीक है, द स्ट्रेंज ट्रेजर एंड टेल ऑफ अ टेल आपके पास इंक्लूड है फ्रॉम रीड नाउ 4 में से. ठीक है, ये आपने करनी है प्रिपेयर, रीड नाउ 4 में है, आपने अच्छे से इन्हें प्रिपेयर करना है फॉर एग्जाम. नाउ कम टूवर्ड्स द पोइट्री सेक्शन. प्रिस्क्राइब पोइट्री बुक इज एंथोलॉजी ऑफ इंग्लिश पोइट्री. दिस इज योर पोइट्री बुक दैट इज ऑल्सो प्रोवाइडिंग यू फ्रॉम द स्कूल. आप सबको स्कूल की तरफ से प्रोवाइड की गई थी. ठीक है, फिर आपके पास पोइट्री बुक्स में से 3 पोम्स हैं जो आपने अच्छे से प्रिपेयर करनी है फॉर एग्जाम. नंबर 1 इज द टाइड राइजेस द टाइड्स फॉल, देन सॉफ्ट लैंडिंग एंड द लास्ट 1 इज लेबोरियस बी. ठीक है, आपने इन स्टोरीज को द हॉर्स एंड एन, द फर्स्ट कार्ड, अ सॉन्ग फॉर अ किंग, सैमसन, अ स्ट्रेंज ट्रेजर, द टेल ऑफ अ टेल, द टाइड राइजेस एंड टाइड्स फॉल, सॉफ्ट लैंडिंग एंड लेबोरियस बी. आपने इस तमाम स्टफ को अच्छे से प्रिपेयर करना है फॉर एग्जाम. प्रिपेयर दिस स्टफ वेरी गुड, इन अ वेरी गुड वे फॉर एग्जाम. ठीक है, नाउ कम टू द टुडेज क्लास टॉपिक. जी स्टूडेंट, ये था आपका सेकेंड सेमेस्टर फाइनल का कंटेंट. आपके पास जो पेपर होगा वो मर्ज होकर आएगा. ठीक है ना, जो आपको 3 बुक्स मैंने अभी दिखाई है, वाइट रेंज रीडर, ग्रीन बुक 4, रीड नाउ बुक 4 और आपकी जो पोइट्री बुक है, ठीक है, ये आपके बुक्स थी. इनमें से, इन तीनों बुक्स में से आपके पास मर्ज होकर पेपर आएगा और पेपर आपके पास एक ही आएगा. ठीक है, इस बात की आपने याद रखना है. अब आ जाएं बेटा आज की क्लास पे. इन टुडेज क्लास वी विल रिवाइज द स्टोरी. द फर्स्ट स्टोरी इज द हॉर्स एंड एन, देन वी विल रिवाइज द स्टोरी द फर्स्ट कार्ड एंड पोएम द टाइड राइजेस एंड टाइड्स फॉल. ऑल दिस वर्क वी हैड स्टडीड इन आवर फिजिकल क्लासेस. एज यू नो कि जितना भी काम हमारे पास था, द हॉर्स एंड एन, द फर्स्ट कार्ड एंड द टाइड राइजेस एंड टाइड्स फॉल, ठीक है, इसका काम हमने फिजिकल क्लासेस में कंडक्ट किया था. ठीक है, अब हम इसे दोबारा रिवाइज कर रहे हैं. सबसे पहले आए आप लोग, फर्स्ट कम टू द स्टोरी द हॉर्स एंड एन. The horse and in this story N was the main character and the horse. ठीक है ना, first we should know what are the main character of this story. N, N's grandfather. Come to the main characters. And what for the main character of this story? Number 1 is obviously N. ठीक है, एन वॉज अ गर्ल. ठीक है ना, देन नंबर 2 इज ग्रैंडफादर, एन्स ग्रैंडफादर. ठीक है, सेकंड आपके पास मेन कैरेक्टर कौन था? एन्स ग्रैंडफादर यानी कि एन के दादा. देन ऑब्वियसली फॉल, फॉल हम कहते हैं जो छोटे घोड़े के बच्चे होते हैं उन्हें कहते हैं. ठीक है, एंड द लास्ट वन इज एंड द लास्ट कैरेक्टर इज एंड्स पेरेंट, एंड्स के पेरेंट्स. नाउ आई एम एक्सप्लेनिंग द स्टोरी अगेन. व्हाट हैपेंड इन दिस स्टोरी? वेल एज यू नो कि इन दिस स्टोरी एंड वाज द मेन कैरेक्टर एंड एंड वाज फॉन्ड ऑफ हॉर्सेस. ठीक है ना, शी वांटेड, शी ऑलवेज वांटेड अ हॉर्स, अ बिग ब्राउन हॉर्स. सो बिकॉज शी डोंट हैव अ हॉर्स, so one day she received a letter from her grandfather and in letter the grandfather was wished to come if N can come come to meet him on town. so he will he will take her to the horse fair. अगर उसकी grandfather ने उसको एक letter लिखा था कि अगर आप मुझसे town में Saturday वाले दिन मिलती हैं तो मैं आपको horse fair, यानी कि horse fair हम कहते हैं घोड़ों का मेला. ठीक है ना, जहाँ पे horses को sell out किया जाता है, यानी कि सेल किया जाता है. ठीक है, मैं आपको वहाँ लेके जाऊँगा. तो एंड आफ्टर रिसीविंग दिस लेटर शी बिकम वेरी हैप्पी. तो उस लेटर के बाद वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो जाती है. एंड फाइनली दैट डे वॉज केम, वो डे आता है वेन शी गो टू द हॉर्स फेयर, जब वो हॉर्स फेयर में जाती है. एंड वेन शी वेंट देयर और जब वो वहाँ गई थी, व्हाट हैपेंड, शी सॉ मैनी हॉर्सेज देयर एंड शी वॉज कन्फ्यूज.
कि विच वन शी विल चूज, कि वो कौन सा चूज करे. इट वॉज वेरी हार्ड फॉर हर टू चूज वन हॉर्स, ऑल्दो क्योंकि द हॉर्स लिस्ट वॉज वेरी क्लियर. शी वॉन्टेड अ बिग ब्राउन ग्लोसी हॉर्स, ठीक है ना. उसे कैसा हॉर्स चाहिए था, बिग बड़ा, और उसका कलर कैसा होना चाहिए था, ब्राउन कलर का, ठीक है. बट इन हॉर्स फेयर शी हर्ड अबाउट अ फॉल, ठीक है ना. तो वो एक फॉल, फॉल हम किसे कहते हैं, घोड़े के बच्चे के बारे में सुनती है, ठीक है ना. कि एक उसे मैन बता रहा होता है कि द लिटिल फॉल मदर वॉज डेड, कि जो लिटिल फॉल थी उसकी मदर मर चुकी थी. एंड देर वॉज नो वन टू लुक आफ्टर लिटिल फॉल, और लिटिल फॉल की लुक आफ्टर यानी कि देखभाल करने के लिए कोई नहीं था. तो आफ्टर हियरिंग दिस इन्फॉर्मेशन अबाउट द लिटिल फॉल, शी यू नो शी फेल्ट सम सिंपैथी, ठीक है ना. तो वो क्या करती है, थोड़ी हमदर्दी महसूस करती है लिटिल फॉल के लिए. एंड शी इमिजिएटली डिसाइडेड दैट आई वॉन्ट दिस हॉर्स, तो वो फौरन से डिसाइड करती है कि मुझे वही हॉर्स चाहिए, ठीक है ना. ऑल दो क्योंकि हर ग्रैंड फादर वॉज नॉट अग्रीड विद दिस विद हर डिसीजन, उसके ग्रैंड फादर उससे अग्रीड नहीं करते, यानी कि आप वाई, बिकॉज उनके ग्रैंड फादर को पता था शी वॉन्टेड अ बिग ब्राउन हॉर्स, ठीक है ना. बट सम हाउ शी कन्विंस्ड हिम, वो उन्हें कन्विंस कर देती है. एंड फाइनली शी बाउट लिटिल फॉल, ठीक है ना. वो क्या करती है, लिटिल फॉल को खरीद लेती है. फिर शी लुक आफ्टर द लिटिल फॉल फॉर 2 ईयर्स, फिर वो उसके 2 साल तक बहुत अच्छे से देखभाल यानी कि केयर करती है. एंड आफ्टर दैट लुक आफ्टर आफ्टर द 2 ईयर्स शी विल बी एबल टू राइड ऑन हिम एंड हर ड्रीम केम ट्रू, ठीक है ना. और उसके 2 साल के बाद क्या होता है कि उसका जो ड्रीम था वो पूरा हो जाता है उस हॉर्स पे हॉर्स राइडिंग करने का, ठीक है. दिस वॉज अ वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी अबाउट पैशन, ठीक है ना. कि अगर आपको किसी चीज़ का जज्बा हो, पैशन हो, तो आप उसके लिए कुछ भी कर सकते हैं. जैसे एंड में था, लेकिन साथ में शी वॉज अ वेरी काइंड गर्ल, ठीक है ना. काइंड हार्टेड गर्ल भी थी, यानी कि बहुत रहमदिल लड़की थी. दैट्स वाई शी अबाउट फॉल, इसीलिए उसने फॉल को ख़रीदा, ठीक है. सो दिस इज़ द स्टोरी इज ऑल अबाउट. अब हम इसके काम को देख लेते हैं कि हमने इस स्टोरी में क्या क्या वर्क किया था, ठीक है. नाउ ओपन योर कॉपी एंड कम टू द वर्क ऑफ स्टोरी द हॉर्स एंड एंड. जी स्टूडेंट, नाउ ओपन योर बुक एंड कम टू द स्टोरी द हॉर्स एंड एंड. दिस इज योर बुक वाइड रेंज रीडर. द स्टोरी द हॉर्स एंड एंड बिलोंग फ्रॉम दिस बुक वाइड रेंज रीडर. ओपन योर बुक एंड कम टू द पेज नंबर 5. ऑन पेज नंबर 5 देयर इज अ स्टोरी द हॉर्स एंड एंड. आई एम रीडिंग दिस स्टोरी, ठीक है ना. मैं थोड़ी सी रीडिंग आपके पास करके दिखाऊंगी, रिमेनिंग रीडिंग यू विल कंटिन्यू एट योर होम. आप इसे कंटिन्यू करेंगे अपने अपने घर में, ठीक है. द स्टोरी नंबर 1 इज द हॉर्स एंड एन. पेज नंबर इज 5. ओके. एन वॉन्टेड अ हॉर्स, एन को जो है हॉर्स चाहिए था. शी हैड ऑलवेज वॉन्टेड अ हॉर्स, और उसे हमेशा से घोड़ा चाहिए था. शी लिव्ड इन अ कंट्री कॉटेज विच हैड अ फील्ड एज वेल एज गार्डन. और वो कहाँ रहती थी, कंट्री कॉटेज में, यानी कि हिल साइड पे जो कॉटेजेस यानी कि हट बने हुए होते हैं वो वहाँ पे रहती थी, ठीक है ना. और उसके घर के पास, उसके हट के पास एक गार्डन भी था. इट इवन हैड एन ओल्ड स्टेबल एट द साइड, और उसके घर के पास एक स्टेबल, STABLE हम कहते हैं, एक ऐसी जगह वेयर वी केप्ट हॉर्सेस, एक ऐसी जगह जहाँ पे हम घोड़ों को रखते हैं उसे हम स्टेबल कहते हैं. और उसके घर के पास, जिसके आपको दिख रहा है ना, ये उसका, ये एन है, ये उसका घर है. दिस इज़ द होम वेयर शी लिव्ड एंड देयर इज अ स्टेबल, ठीक है ना. जहाँ पे साइड अ होम, उसके घर के पास एक स्टेबल भी था. इट सीम्स टू बी एवरीथिंग एंड नीडेड एक्सेप्ट द हॉर्स. ये ऐसा दिखता था कि उसके पास तमाम चीज़ें थी जो उसको चाहिए थी, लेकिन एक हॉर्स यानी कि घोड़े के बजाय उसके पास सब कुछ था, ठीक है. ये बेटा मैंने पेज नंबर 5 आपके लिए रीड किया है. रिमेनिंग पेजेस स्टोरीज़ के, इस स्टोरी के आप लोग खुद से क्या करेंगे, घर पे अच्छे से रीड करेंगे. हम क्लास में, फिजिकल क्लासेस में ऑलरेडी रीडिंग कंडक्ट कर चुके हैं. नाउ कम टूवर्ड्स द वर्किंग ऑफ दिस स्टोरी. ओपन योर कॉपी एंड मैच योर वर्ड, ठीक है. व्हाट वी डिड फ्रॉम दिस स्टोरी, फर्स्ट ऑब्वियसली व्हेन द स्कूल वर ओपन विल हैड अ डिक्टेशन. मैंने आपसे डिक्टेशन लिया था. After the dictation, there was a words meaning. Okay, now match your words meaning in your copy. Number 1 is lorry means truck. Lorry यानी कि truck, जिसकी मैंने आपको picture भी दिखाई थी, ठीक है. फिर आपके पास था seriously यानी कि hardly, मुश्किल से. Then delight means happy यानी कि खुश. Gallop यानी कि run, भागना. Then आपके पास number last one is whisper, murmur. Whisper हम कहते हैं जो हम सरगोशियों में बात करते हैं slowly, उसी. फिर आपके पास इस वर्ड में से थे MCQs, 3 MCQs थे. नंबर 1 आपके पास था एन वॉन्टेड आ डैश
हॉर्ड्स एंड को कौन सा हॉर्ड्स चाहिए था, ब्लैक और ब्राउन. ऑब्वियसली इट वॉज वेरी क्लियर इन द चैप्टर इन द स्टोरी दैट एन वॉन्टेड अ ब्राउन हॉर्ड्स. द नंबर टू इज एन लिव्ड इन अ डैश कॉटेज. वो कौन सी कॉटेज में, हट में रहती थी, कंट्री और विलेज, कंट्री कॉटेज. द नंबर थर्ड वन इज डैश बर्ड फॉल फॉर एन. एन के लिए फॉल को किसने खरीदा था, पेरेंट्स और ग्रैंड फादर. ऑब्वियसली हर ग्रैंड फादर अबाउट अ फॉल फॉर एन, सो द करेक्ट आंसर इज ग्रैंड फादर. आफ्टर दिस वी हैड अ रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट था हमारी कॉपी में, ठीक है. आपने कैसे करना था, रेफरेंस आपके पास क्या होता है कि आपको कोई लाइन, सम लाइन्स विल गिवन टू यू, आपने उसका बताना होता है कि फ्रॉम विच स्टोरी, फ्रॉम विच नॉवल दीज लाइन वॉट टेकिन, ये कौन सी कहाँ से ली गई थी, आपने उनका रेफरेंस बताना होता है, ठीक है. रेफरेंस आपको क्या है कि टेक्स्ट आपके पास है, इफ़ यू विल मीट मी इन टाउन ऑन सैटरडे एट 10 o'clock, आई टेक यू टू द हॉर्स फेयर एंड बाय यू आर हॉर्स. गिव द रेफरेंस ऑफ दीज लाइन एंड वॉट इज द रेफरेंस, These lines have been taken from story 1, The Horse and N of novel Wide Range Readers, written by Fred Chitskone and Fliss Flardew. ठीक है, आपके पास फिर आपके पास इसमें से था बेटा pictorial comprehension. I've already told you about the pictorial comprehension. Pictorial comprehension आपके पास क्या होता है कि आपको एक picture दी जाती है, आपने उस पिक्चर को अच्छे से देखना होता है, ठीक है ना. फिर उस पिक्चर से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर, कुछ क्वेश्चंस आपको गिवन होते हैं जो आपने पिक्चर देख के करने होते हैं, ठीक है. सो नाउ ओपन योर बुक वाइड रेंज रीडर एंड कम टू द पेज नंबर, दिस इज 18, तो ऑब्वियसली दिस पेज बिकम 19, 20 एंड 21. द पिक्चर ऑन पेज 20 एंड 21, ठीक है ना, ये पिक्चर आपके पास इंक्लूड थी, ठीक है. अब आपने क्या करना है इस पिक्चर में, तो फर्स्ट आपने बताना है कि लिस्ट द थिंग यू कैन सी इन दिस पिक्चर, कि आपने उन चीज़ों की लिस्ट बनानी है जो जो आप इस पिक्चर में देख रहे हैं. ऑब्वियसली व्हाट आर यू सीइंग इन दिस पिक्चर, अ बिग हॉर्स, अ गर्ल, अ बिग ट्री, ठीक है ना, फील्ड है, मैदान है, आपके पास डिफरेंट जो आपको दिख रही है वो आपने बताना है. फिर आपके पास था व्हाट द गर्ल इज डूइंग इन दिस पिक्चर, कि गर्ल इसमें क्या कर रही है. सी एंड टेल मी, द गर्ल इज राइडिंग अ हॉर्स, और यू कैन से द गर्ल इज राइडिंग ऑन द हॉर्स, वो राइडिंग कर रही है, ठीक है. इस तरह के आपके पास डिफरेंट क्वेश्चन आंसर थे जिनके आपने पिक्चर देख के आंसर करने थे. एंड द मेन क्वेश्चन इज राइट डाउन द कैरेक्टर नेम, ठीक है ना, आपने कैरेक्टर का नेम बताना है. द कैरेक्टर नेम इज एन, ये कौन सा कैरेक्टर है, एन है. एंड फ्रॉम विच, फ्रॉम व्हाट स्टोरी इज दिस पिक्चर टेकन, ठीक है ना, दिस पिक्चर इज टेकन फ्रॉम स्टोरी द हॉर्स एंड एन. दैट्स इट, आपके पास इतना वर्ड इंक्लूड था, फ्रॉम स्टोरी द हॉर्स एंड एन. यस स्टूडेंट, सो दिस वॉज अ रिव्यू ऑफ स्टोरी द हॉर्स एंड एन. नाउ कम फॉरवर्ड टू द सेकेंड टॉपिक, सेकेंड स्टोरी. द सेकेंड स्टोरी इज द फर्स्ट कार्ड, ठीक है ना. अब आ जाए बेटा फर्स्ट कार्ड पे. आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा द हॉर्स एंड एन का वर्ड. नाउ कम फॉरवर्ड टूवर्ड्स द नेक्स्ट स्टोरी. द नेक्स्ट स्टोरी इज द फर्स्ट कार्ड, द फर्स्ट कार्ड, ठीक है ना. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वर्ड कार्ट. कार्ट मीन्स वैगन. वैगन यानी कि कोई ऐसी चीज़ जिसे आप कैरी करो, लाने ले जाने के लिए सामान, उसे हम कहते हैं, ठीक है. नाउ कम टू द मेन कैरेक्टर ऑफ दिस स्टोरी, द फर्स्ट कार्ड. ऑब्वियसली नंबर वन इज लॉक, देन शान एंड फादर, ठीक है ना. दीज आर द मेन कैरेक्टर ऑफ दिस स्टोरी. नंबर वन इज लॉक, शान एंड फादर, ठीक है. नाउ लेट्स सी व्हाट हैपन इन दिस स्टोरी. वेल, इन दिस स्टोरी व्हाट हैपन के लॉक एंड शान वर सिबलिंग, वो बहन भाई थे, एंड दे वर द केव चिल्ड्रन, और वो केव चिल्ड्रन थे यानी कि वो गारों में रहते थे, ठीक है ना. दिस स्टोरीज टुक प्लेस ऑन द स्टोन एज, ठीक है ना. ये स्टोरी जो आपको बताई गई है, ये आपके पास स्टोन एज हम कहते हैं, एक ऐसा चीज़, ऐसा ज़माना यानी कि पत्थर का ज़माना, जब कुछ भी डिवेलप या फिर इन्वेंशन नहीं हुई थी. ये आपके पास स्टोरी उस एरा को बताती है यानी कि उस दौर के बारे में है, ठीक है ना. सो वन डे देयर फादर कॉल देम, और एक दिन उनके फादर कॉल करते हैं. व्हेन दे रीच टू देयर फादर, सो दे सॉ देयर फादर वॉज शार्पिंग अ नाइफ, एंड बिसाइड देयर फादर देयर वॉज अ बॉडी ऑफ अ डियर, ठीक है. तो वो जाके देखते हैं कि उनके फादर के पास जो है एक बड़ी सी डियर की बॉडी है, विच द फादर वॉज हंटेड, जिसे उनके फादर ने हंट किया था.
वेल देयर फादर सेड टू देम, उनके फादर ने उनसे कहा कि लुक आफ्टर दिस डियर, आई एम गोइंग टू द केव, कि आप इस हिरन की देखभाल करो, मैं केव में जा रहा हूँ टू कॉल समवन फॉर हेल्प, ठीक है ना, ताकि मैं किसी को बुला के लाऊँ हेल्प के लिए, हम इसे डियर को फॉरेस्ट में से केव में ले जा सकें, ठीक है. सो द चिल्ड्रन वर स्टेड देयर इन द फॉरेस्ट टू लुक आफ्टर द डियर, ठीक है. तो बच्चे क्या करते हैं, वहाँ पे रह जाते हैं अपने डियर की देखभाल करने के लिए. सो व्हेन दे वर लुक आफ्टर द डियर, दे स्टार्टेड प्लेइंग, तो वो खेलना शुरू कर देते हैं. इन दिस प्लेइंग लॉग फाउंड अ ब्रांच ऑफ ट्री इन द फॉरेस्ट. तो लॉग को जो लड़का था, ठीक है ना, लॉग वॉज अ बॉय एंड शान वॉज अ गर्ल, ठीक है, शान क्या थी, लड़की थी, लॉग आपके पास लड़का था. फिर क्या होता है कि लॉग फाउंड अ ब्रांच ऑफ ट्री, लॉग को ब्रांच ऑफ ट्री मिल जाती है. दे स्टार्टेड प्लेइंग विद दैट ब्रांच ऑफ ट्री, वो उससे खेलना शुरू कर देते हैं. व्हाट दे प्लेड विद दैट ब्रांच ऑफ द ट्री, फर्स्ट वन लॉग वॉज स्टैंडिंग ऑन द ब्रांच ऑफ द ट्री, ठीक है ना, एंड द शान वॉज पुलिंग दैट ब्रांच. तो क्या हुआ कि लॉग जो है वो ब्रांच पे खड़ा हो गया और जो शान है उसे पुल कर रही थी, ठीक है. व्हेन दे वर प्लेइंग दे हैड अ आइडिया, जब वो खेल रहे थे उन्हें आइडिया आया कि क्यों ना हम जो हैं, अगर हम इस पे बैलेंस कर रहे हैं अपने वेट को, तो हम डियर को अगर इससे टाई अप कर देंगे तो फॉर अस इट वाज वेरी इजी टू कैरी दैट डियर टू द केव. तो हमारे लिए ये बहुत इजी होगा कि हम उस डियर को केव तक इजीली ले जा सकें. सो दे डिड सेम, उन्होंने ऐसे ही किया. तो सो दे टाई अप द डियर विद सम स्टेम विद अ ब्रांच, ठीक है, कुछ यानी कि टहनियाँ जो पेड़ों की थी उनसे उसको उन्होंने बांध दिया ब्रांच को डियर से, ठीक है. और देन दे स्टार्टेड पुलिंग, उन्होंने पुल करना स्टार्ट करा. फर्स्ट इट वॉज वेरी डिफिकल्ट टू पुल अ डियर, पहले उनके लिए बहुत मुश्किल था, बट देन इट वॉज ईजी फॉर देम, ठीक है ना, लेकिन उनके लिए ईजी हो गया. एंड फाइनली दिस इज हाउ दे मेड द वर्ल्ड फर्स्ट कार्ट, और इस तरह से उन लोगों ने दुनिया की पहली कार्ट बनाई थी. सो दिस वॉज अगेन अ वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरी, ठीक है, जिसे हमने रीड किया था, स्टडी किया था इन अवर फिजिकल क्लासेस. Now open your copy and book or come to the working of story the first card. ठीक है, now open your book wide range reader. The story the first card is again belongs to this novel wide range reader. And come to the story, open your book and come to the story number 2, the first card. Here the story is, I'm reading the first page, remaining pages you will study at your home. The first card, यानी कि पहली wagon या फिर पहली कार्ड. लॉट एंड शान द केव चिल्ड्रन वर स्विंगिंग इन द फॉरेस्ट. लॉट एंड शान जो कि केव के बच्चे यानी कि गारों के रहने वाले बच्चे थे, वो जंगल में स्विंगिंग यानी कि झूल रहे थे. फादर हैड गॉन आउट हंटिंग एंड दे हैड गॉन पार्ट ऑफ द वे विद हिम, और उनके फादर जो थे वो हंटिंग यानी कि शिकार पे गए हुए थे. Then they had stayed behind to play among the trees, और फिर वो अपने यहाँ पे थे, ठीक है ना, जंगल में, और वो वहाँ पे ट्रीज में यानी कि पेड़ों में खेल रहे थे. Look at me, said Shan. Shan ने क्या कहा, Look at me, मुझे देखो, swinging from one hand like a monkey, यानी कि एक हाथ से उसने झूलते हुए like a monkey, यानी कि बंदर के जैसे क्या कहा, Look at me, मुझे देखो. Lock sat on a higher branch and shocked it so that the air was filled with the sound of rustling leaves. और जो फिर आपके पास lock था वो दूसरी higher branch पे, ठीक है ना, ये आपके पास कौन है जिसके hair बड़े हैं, ये आपके पास शान थी, शान was a girl and this was the lock, और ये आपके पास कौन था, lock था, ठीक है. As you can see he was standing on the higher branch of tree, और जैसे कि आपको दिख रहा है कि ये tree की higher branch पर है, ठीक है. जब शान ने इसे कहा कि आप मेरी तरफ देखो, तो ये इसने इनको पत्तों को हिला के कहा, ठीक है ना. देन ही क्लाइम्ड फर्दर आउट एंड हंग विद हिज फीट डैंगलिंग जस्ट अबव शान्स हेड, और फिर क्या हुआ कि वो कूद के वहां पर आया उसके पास, और उसने अपने फीट को डैंगलिंग यानी के लटकाया अबव द शान हेड, यानी कि शान के हेड पे, ठीक है ना. बाकी की रिमेनिंग स्टोरी, ठीक है, आप लोगों ने जो है वो अपने घर पे खुद से रीड करना है अच्छे से. Although क्योंकि we had read this story in our physical classes, but आपने इसको अच्छे से दोबारा study करना है. Now come to the working of this story, the first card. For this, open your copy and come to the working of the first card. Well, the first card में आपके पास there was not so much calm included in this story. First we had a dictation and after the dictation we had words meaning. I am reading the words meaning.
नंबर वन इज स्ट्रेक, स्ट्रेक मीन्स स्क्रीम यानी कि चीखना, ठीक है। फिर आपके अगर स्क्रीम, शाउट, क्राइड, ऑल थ्री वर्ड्स आर करेक्ट फॉर दिस वर्ड स्ट्रेक यानी कि चीखना। देन ड्रैग, पुल, खींचना, रसलिंग, स्विशिंग, फ्लिंट, स्टोन और रॉक, कार्ट, वैगन, सुपर, डिनर। जो डिनर यानी कि रात का खाना होता है उसे हम सुपर भी कहते हैं। एंड आफ्टर दैट वी हैव एमसीक्यूज। फर्स्ट एमसीक्यूज इज डैश फाउंड अ ब्रांच ऑफ ट्री, कि ब्रांच ऑफ ट्री किसे मिली थी, लॉक और शान, ठीक है ना। तो ऑब्वियसली लॉक फाउंड अ ब्रांच ऑफ ट्री इन द फॉरेस्ट। देन सेकेंड वन इज लॉक एंड शान वर लिव इन अ डैश, ठीक है। लॉक और शान कहाँ रहते थे, देवर लिव इन अ केव और सिटी, देवर लिव इन अ केव बिकॉज देवर केव चिल्ड्रन। देन नंबर थर्ड वन इज डैश मेड द फर्स्ट कार्ड, कि पहली कार्ड किसने बनाई थी, एंड एंड लॉक एंड शान, ऑब्वियसली लॉक एंड शान मेड द वर्ल्ड फर्स्ट कार्ड। देन वी हैड अ क्वेश्चन आंसर। फर्स्ट क्वेश्चन इज व्हाट डिड लॉक फाइंड, लॉक को क्या मिला था। लॉक फाउंड अ ब्रांच ऑफ ट्री, लॉक को ब्रांच ऑफ ट्री मिली थी। देन कम टू द सेकेंड क्वेश्चन, द सेकेंड वन इज हु मेड वर्ल्ड फर्स्ट कार्ड, कि दुनिया की पहली कार्ड किसने बनाई थी। द आंसर इज ऑब्वियसली लॉक एंड शान मेड द वर्ल्ड फर्स्ट कार्ड। आपके पास इस स्टोरी में से सिर्फ यही वर्क आपके पास इंक्लूड था। इस तमाम वर्क को आपने बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है फॉर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम। आई होप कि आपको ये सब समझ में आ गया होगा, इसकी वर्किंग और एक्सप्लेनेशन। आपने अच्छे से इसको प्रिपेयर करना है फॉर एग्जाम। ओके, सो दैट वॉज द रिव्यू ऑफ स्टोरी द फर्स्ट कार्ड। नाउ कम टू द लास्ट टॉपिक ऑफ टुडेज क्लास, नाउ कम टू द पोएट्री सेक्शन, पोएम। इन दिस क्लास वी विल रिव्यू दिस पोएम। द फर्स्ट पोएम इज द टाइड राइजेस एंड टाइड्स फॉल। वी हैव स्टडीड दिस पोएम इन अवर फिजिकल क्लासेस एज वेल। इस पोएम को भी हमने फिजिकल क्लासेस में अपनी स्टडी किया था, ठीक है। लेट्स रिवाइज दिस पोएम अगेन। सो बट आई टोल्ड यू अबाउट द मीनिंग ऑफ वर्ड टाइड। टाइड का मतलब आपके पास है लहरों में आता है, ठीक है ना। लहरें यानी कि वेव्स। राइजेस का मतलब उठना और फॉल्स का मतलब गिरना। सो द मीनिंग ऑफ दिस पोएम्स नेम इज कि लहरें उठती हैं और लहरें गिरती हैं, ठीक है। एंड रिटन बाय पोएट हेनरी Wordsworth, Longfellow, ठीक है। Now we will take a look at this poem. Poem number name is The Tide Rises and Tides Fall, and it's the poem is written by poet Henry Wordsworth Longfellow, ठीक है। Now come to what happened this poem, कि इस poem में क्या हो गया। तो obviously जैसे कि आपको नाम से जाहिर हो रहा है tide यानी कि लहरें। So in this poem द सी साइड सीन वट डिस्क्राइब, सी साइड यानी कि समंदर का सीन डिस्क्राइब किया गया है, कि वट हैपन एट द सी साइड क्या होता है। एंड इफ़ यू से कि वट वॉज द मेन आइडिया ऑफ दिस पोएम, सो द मेन आइडिया ऑफ दिस पोएम कि पोएट इज कंपेयरिंग आर लाइफ विद द टाइड्स, विद द वेव्स, ठीक है ना, विद द सी, कि हमारी जो लाइफ है, ठीक है, उसे पोएट क्या कर रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं सी के साथ। बिकॉज एनीथिंग कैन हैपन, ठीक है ना, कुछ भी हो सकता है, बट आर लाइफ कैन गोज ऑन, ठीक है। लेकिन हमारी लाइफ क्या होती है, वो चलती रहती है, जस्ट लाइक द सी इज कीप मूविंग। जिस तरह से सी जो है वो मूव करता रहता है, इन द सेम वे जो हमारी लाइफ है वो भी मूव करती रहती है। इट डजेंट मैटर वट हैपन, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि क्या हुआ था और वट विल हैपन कि क्या होने वाला है, ठीक है ना। इट डजेंट इफेक्ट ऑन आर लाइफ। ये एक वक्त में आपको जो है कुछ थोड़ा सा फील होता है, लेकिन आपकी लाइफ किसी चीज़ से रुक नहीं जाती है। सो यही आपके पास बेसिक थीम है इस पोएम की, ठीक है। नाउ आई एम रीडिंग दिस पोएम एंड डिस्क्राइबिंग द वर्ड अगेन। एंथोलॉजी ऑफ इंग्लिश पोइट्री क्लास 4 एक्टिविटी बुक। नाउ ओपन, नाउ टेक आउट योर पोइट्री बुक और एक्टिविटी बुक एंड ओपन दिस बुक एंड कम टू द फर्स्ट पोएम। द पोएम इज द टाइड राइज द टाइड्स फॉल, रिटन बाय हेनरी वर्ड्सवर्थ लॉन्ग फेलो, ठीक है ना। नाउ आई एम रीडिंग दिस पोएम। The tide rises, the tides fall. The twilight darkness, the clew calls. Along the sea sand dampened ground, the traveler hastened towards the town. And the tide rises, the tides fall. इस पैराग्राफ में ये आपसे क्या कह रहे हैं, टाइड राइज द टाइड्स फॉल यानी कि लहरें उठती हैं और लहरें गिरती हैं।
कि अगर टॉयलेट्स का मतलब आपको क्या बताया था, डार्कनेस, अंधेरा हो रहा है, क्ल्यू यानी कि वो बर्ड्स, वो परिंदे जो आपको ज़्यादातर सी व्यू के समंदर में मिलते हैं, ठीक है ना, जो सी है कि सैंड है यानी कि मट्टी है, वो डैम्प यानी कि गीली और ब्राउन है, जो ट्रैवलर हैं हेस्टन यानी कि जल्दी जल्दी शाम हो रही है, अंधेरा हो रहा है, अपने अपने घरों की तरफ लौट रहे हैं, ठीक है ना। डार्कनेस सेटल्ड ऑन रूफ्स एंड वॉल बट द सी इन द डार्कनेस कॉल द लिटिल वेव्स विद देयर सॉफ्ट वाइट हैंड्स इफेस द फुटप्रिंट्स इन द सैंड एंड द टाइड राइज़ेस द टाइड्स फॉल। फिर ये आपसे क्या कह रहे हैं कि डार्कनेस सेटल ऑन द रूफ एंड वॉल यानी कि अंधेरा फैल रहा है चारों तरफ, रूफ यानी कि छत पे, वॉल पे, हर तरफ, लेकिन जो सी है, बट द सी इन द डार्कनेस कॉल, लेकिन जो सी है यानी कि समंदर है उसे डार्कनेस से कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। द लिटिल वेव्स विद देयर सॉफ्ट वाइट हैंड, लिटिल वेव्स के सॉफ्ट वाइट हैंड ये कह रहे हैं आपको, जब आप सी व्यू पे, आप सबने एक्सपीरियंस किया होगा कि जो वेव्स आती हैं, छोटी लहरें आती हैं, जब वो आप तक आती हैं तो कुछ वाइट कलर का झाग फॉर्म टाइप का होता है, उसे ये उसके सॉफ्ट हैंड कह रहे हैं, ठीक है ना। इफेस द फुटप्रिंट इन द सैंड कि वो जो वेव आती है वो आपके फुटप्रिंट को मिटा रही है, इफेस कर रही है। एंड द टाइड राइज द टाइड्स फॉल और लहरें उठती हैं और गिरती हैं। The morning breaks the streets in their stalls, stem and neck as the oyster call. The day returns but never more, returns the traveler to the shore and the tide rises, the tides fall. फिर क्या हुआ कि आपके पास सेकेंड डे हो गया, मॉर्निंग हो गई, अगेन से जो ऑस्टर यानी कि हॉर्सेज हैं वो अगेन तैयार हो गए हैं, ठीक है ना। डे रिटर्न हो गया है लेकिन जो रिटर्न गया है वो कभी आपके पास वापस नहीं आएगा, ठीक है। तो यही आपकी पोम में भी आपको डिस्क्राइब किया गया है कि आपकी लाइफ में, ठीक है ना, कि कुछ भी हो जाए आपकी लाइफ जो है वो मूव ऑन रहती है, चलती रहती है, ठीक है। एंड द पोएट इज द हेनरी वर्ड्सवर्थ लॉन्ग फेलो। अब आ जाए बेटा इसकी वर्किंग पे। सबसे पहले आपके पास है वर्ड्स मीनिंग, ठीक है ना। फर्स्ट वर्ड इज टॉयलेट मीन्स डार्कनेस, क्ल्यू मीन्स बर्ड, हेस्टन क्विक हरी, और देन इफेस टू रिमूव और इरेज यानी कि मिटाना, स्टेट्स हॉर्ट्स, ऑस्लर स्टेबल बॉय यानी कि जो घोड़ों की देखभाल करते हैं, या फिर ग्रूम। देन द क्वेश्चन नंबर 3 इज फाइंड द 5 पेयर्स ऑफ राइम वर्ड फ्रॉम द पोम, के आपको पोम में से राइम वर्ड सर्च करने थे। कॉल्स वॉल्स ब्राउन टाउन हैंड्स सेंड फॉल्स कॉल्स स्टैम्प डैम। देन द क्वेश्चन नंबर 4 इज व्हाट डू यू नो अबाउट द पोएट हेनरी वर्ड्सवर्थ लॉन्ग फेलो, कि आप पोएट हेनरी वर्ड्सवर्थ लॉन्ग फेलो के बारे में क्या जानते हैं, ठीक है। सो पोएट हेनरी वर्ड्सवर्थ लॉन्ग फेलो वॉज एन अमेरिकन पोएट। ही वॉज बॉर्न इन 1807 इन पोर्टलैंड। ही वॉज अ कमांडिंग फिगर ऑफ कल्चरल लाइफ। देन कम टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5, व्हाट इज द थीम ऑफ दिस पोएम, कि आपने इस पोएम की थीम यानी कि वो टॉपिक बताना है जिसपे ये बेस करती है, ठीक है। द मेन आइडिया और द थीम ऑफ दिस पोएम इज जस्ट टू कीप मूविंग ऑन एंड लाइफ इज लाइक सी टू मूव ऑन। नाउ कम टू द सेकेंड लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 इज समराइज द पोएम इन योर वर्ड्स, कि आपने इस पोएम की समरी लिखनी है अब, ठीक है। This poem describes seaside scene, its dark and travelers returning to their home as time passes. So this is the working of this poem, the tide rises and the tides fall. सुनो अब इतना टाइम तो नहीं है ना, ये ऐसी पढ़ दूँ बच्चों को वर्कशीट। ठीक है स्टूडेंट, अब आपने क्या करना है बेटा कि हमने आज की क्लास में जो है 2 स्टोरीज को रिवाइज किया है, ठीक है। आपने आज की क्लास में 2 स्टोरी को रिवाइज किया है, स्टोरीज को और एक पोएम को। रिगार्डिंग दीज टॉपिक्स आई एम गिविंग योर असाइनमेंट दैट यू विल सॉल्व दिस असाइनमेंट एट योर होम, ठीक है। आज जो भी कुछ हमने पढ़ा है उसमें से मैंने आपके लिए एक छोटा सा असाइनमेंट प्रिपेयर किया है ताकि आपके एग्जाम की प्रिपरेशन हो जाए, ठीक है। आप सब ने इसको ध्यान से सुनना है और घर पे इसे सॉल्व करना है अपनी E2 की कॉपी में, ठीक है ना। इफ़ यू आर डूइंग द वर्क यू कैन सॉल्व दिस इन योर E2 कॉपी, ठीक है। आपने अपनी E2 कॉपी में इसको सॉल्व करना है। द क्वेश्चन नंबर 1 इज MCQs, अच्छे से सुनना है और अच्छे से इसको अपने पास नोट करना है, ठीक है। आंसर आप लिखेंगे। द फर्स्ट वन इज एन वॉन्टेड अ बिग डैश
cords and wanted a big dash cords. N को जिस भी कलर का हॉर्स चाहिए था यहाँ पे आपने उसका कलर मेंशन करना है, ठीक है. नंबर टू इज डैश फाउंड अ ब्रांच ऑफ ट्री, डैश फाउंड अ ब्रांच ऑफ ट्री. थर्ड वन इज इन पोएम द टाइड राइजेज द टाइड्स फॉल, डैश सीन वॉज डिस्क्राइब. कि जो पोएम अभी हमने पढ़ी है द टाइड राइज द टाइड्स फॉल, उसमें किस टाइप का सीन आपको डिस्क्राइब किया गया है. स्पेस का सीन है आपके पास, सी साइड का है, या फिर आपके पास कोई ऑर्डिनरी सीन है, ठीक है. देन कम टू द नंबर फोर, द फोर्थ ब्रांच मेड डैश ट्रैक्स, द फोर्थ ब्रांच मेड डैश ट्रैक्स. एंड वॉज फॉन्ड ऑफ डैश, एंड वॉज फॉन्ड ऑफ डैश. नंबर सिक्स वन इज Lot and Shan were dash children. Seven one is N look after the fall for dash years. N looked after the fall for dash years. Come to the next one. Henry, a poet Henry Wordsworth Longfellow was born in dash. आपको ये बताना है कि poet Henry Wordsworth Longfellow कौन सी जगह mention करनी है, year mention नहीं करना है. Just mention the place here. Then number 9 is dash made the world first cart, ki duniya ki pehli cart kisne banayi thi. Then number 10 is dash bought fall for N, ki kisne N ke liye fall ko kharida tha. ठीक है, दिस इज द MCQs. आपने अच्छे से स्टोरीज और पोएम को रीड करना है. आफ्टर द रीडिंग यू विल सॉल्व दिस असाइनमेंट MCQs एट योर होम. ठीक है, नाउ कम टू द क्वेश्चन नंबर 2. मेक राइम वर्ड्स इन योर कॉपी. जैसे कि अभी हमने पोएम पढ़ी उसमें राइम वर्ड्स थे, अब आपने क्या करना है, अगेन राइम वर्ड्स बनाने हैं. वर्ड है आपके पास फॉल, सेल, टाउन, हाउस. फॉल, सेल, टाउन, हाउस. इन सब वर्ड के आपने ईच वर्ड के 2 राइम वर्ड्स बनाने हैं इन योर कॉपी. फिर आपके पास है क्वेश्चन नंबर 3 इज राइट डाउन द थीम ऑफ पोएम द टाइड राइजेज द टाइड फॉल. अभी हमने क्लास में वी हैड ऑलरेडी डिस्कस द थीम ऑफ दिस पोएम, सो यू विल मेमोराइज द थीम ऑफ दिस पोएम. दैट इज ऑल्सो गिवन इन योर पोएट्री बुक, एंड आफ्टर मेमोराइजिंग यू विल राइट डाउन दिस थीम इन योर कॉपी. दिस इज योर असेसमेंट. ओके, नाउ कम फॉरवर्ड. Give the reference of the following contents. I have told you about the reference. ठीक है ना, क्लास में मैंने आपको many time बताया है कि आपने reference किस तरह से देना है in our physical classes. तो आपने यहाँ पे भी यही करना है. First आपने क्या करना है कि identify the text and then you will give the reference of this text. I am reading the text. If you can meet me in town on Saturday at 10 o'clock, I'll take you to the Horse Fair. Then question number 5 is what did Locke find in the forest? कि Locke को जंगल में क्या मिला था? Then the last and the most important thing is write the meaning of these words. ठीक है, आपको इनके meaning लिखने हैं. पहले आप अच्छे से इसको prepare करेंगे, memorize करेंगे, फिर आप इस worksheet को, assignment को आप solve करेंगे, assessment को. First word is yellow. Cart, Heston, Delight, Flint, Whisper, Echo, Efface, Drag, Wrestling. Gallop, Cart, Heston, Delight, Flint, Whisper, Echo, Efface, Drag, Wrestling. ठीक है, ये है, this is your assessment number 1 regarding this रिवीजन क्लास. ठीक है ना, आज की जो रिवीजन क्लास है उसमें से मर्ज करके आपको दिया गया है. एंड यू विल सॉल्व दिस असेसमेंट एट योर होम इन योर कॉपी आफ्टर रीडिंग द स्टोरीज एंड मेमोराइज द स्टफ. ठीक है, तो दैट वाज द रिव्यू रिव्यू और रिवीजन ऑफ स्टोरी द हॉर्स एंड एंड द हॉर्स एंड एंड द फर्स्ट कार्ड एंड पोएम द टाइड राइजेस एंड द टाइड फॉल. And I am also describe the assessment. Theek hai na, you will solve the assessment sheet at your home after doing the revision of these
टॉपिक्स, ठीक है ना, इन टॉपिक्स का आपने करने के बाद अच्छे से असेसमेंट को प्रिपेयर करना है, सो दैट यू विल बी प्रिपेयर फॉर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम, ताकि आपकी प्रिपरेशन हो जाए सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम के लिए. दिस क्लासेस वी आर कंडक्टिंग फॉर द पर्पज टू मेक यू प्रिपेयर फॉर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम, ठीक है. इन क्लासेस का जो हम ले रहे हैं कि आपके पास पर्पस है वो ये कि आपको प्रिपेयर किया जाए फॉर सेकेंड सेमेस्टर फाइनल एग्जाम के लिए. नाउ टेक आउट योर डायरी एंड नोट डाउन योर होमवर्क. वेल नाउ टेक आउट योर डायरी एंड नोट योर होमवर्क. द वीक नंबर इज 11, डेट इज 25 मई, डेट ट्यूजडे एंड द पीरियड इज इंग्लिश लिटरेचर E2. So this is your diary. The diary is solve assessment 1 by yourself. ठीक है ना, आपने क्या करना है, जो असेसमेंट अभी आपको डिस्क्राइब किया गया था, सबसे पहले आपने वर्क याद करना है, ठीक है. इन तीनों, इन दो स्टोरी का, द हॉर्स एंड एन, द फर्स्ट कार्ड एंड द पोएम द टाइड राइजेस एंड द टाइड फॉल, ठीक है. इस वर्क को अच्छे से आप, सारा वर्क आपको बताया है. यू विल लर्न ऑल द वर्क ऑफ टूडेज क्लास टॉपिक, आज की क्लास के टॉपिक को. आफ्टर दैट यू विल सॉल्व द असेसमेंट शीट 1 बाई योर सेल्फ, ओके. सो आई होप यू हैव गॉट एवरीथिंग. इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम, वॉच दिस वीडियो अगेन एंड अगेन. वी विल मीट इन अवर नेक्स्ट ऑनलाइन, इन अवर नेक्स्ट वीडियो क्लास. टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़.